आदमी रोड के किनारे एक पुतले को खड़ा देख पूरी तरह हैरान था, क्योंकि पुतला जिस जगह खड़ा था वहां पर राक्षसों का डेरा था। उसकी हैरानी का कारण वो पुतला था, क्योंकि उस दुनिया में वही सिर्फ अकेला बचा हुआ था। सवाल ये है कि उस पुतले को वहां पर किसने रखा था। उसने गुस्से में पुतले के ऊपर गोली चला दी, जिसके बाद वो धीरे धीरे उसके पास जाता है। उसी वक्त कुछ अजीब हुआ। कार नीचे जैसे ही गिरा, आदमी तुरंत उल्टा लटक गया। ये सारा जाल उन राक्षसों ने बिछाया था, जैसा आदमी ने उनके साथ किया था। सिर टकराने की वजह से वो बेहोश हो गया। कुछ देर बाद जब उसकी आंख खुली तो उसने देखा सूरज डूबने वाला था। वो बहुत ज्यादा घबराने लगता है, क्योंकि राक्षस सूरज डूबने के बाद ही निकलते थे। उसने एक खंजर निकाला और पैर से बंधे रस्सी को काट दिया, लेकिन गिरते ही खंजर उसके पैर में घुस गया। दर्द इतना तेज था कि आदमी चिल्लाने लगता है। वो ठीक से चल भी नहीं पा रहा था। वो सरकते हुए चलने की कोशिश करता है। सूरज भी डूबने वाला था। तभी कुत्ते ने सामने खतरा देखा, क्योंकि सामने राक्षस कुछ कुत्ते को लेकर खड़ा था। उसने अपने कुत्तों को छोड़ दिया, लेकिन अभी सूरज की हल्की रोशनी थी, जिस वजह से कुत्ते आदमी के पास नहीं जा पा रहे थे। आदमी तुरंत सरक